अस्सलाम वालेकुम गाइस। मैं जूनियर असिस्टेंट एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन करता हूँ JKSSB। तो अभी जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है पहले, तो उसके लिए मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ फ्रॉम लास्ट 1.5 मंथ्स। नियर अबाउट फरवरी से मैंने स्टार्ट किया था। तो अभी मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ। अभी मेरी स्पीड ज़्यादा तो नहीं है, बट क्वालिफाई करने के लिए अभी तो मैं एलिजिबल हो गया हूँ। तो आज मैं आपके साथ 5 मिनट के लिए डीमो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हम 5 मिनट का ही डेमो स्टार्ट करेंगे। अगर हम 10 या 20 मिनट का रखेंगे तो ये वीडियो लंबा हो जाएगा। तो अगले वीडियोस में हम बताएंगे कि कैसे हम इम्प्रूवमेंट लाएंगे, फिंगर्स हम कीबोर्ड पे कैसे सेट करेंगे, तो पैराग्राफ्स ऐड कैसे, जैसे मैंने इसमें मोर देन 80 पैराग्राफ्स मैंने ऐड किए हैं इसमें। तो वो भी हम देखेंगे अगले वीडियोस में। फ़िलहाल हम डीमो आपके साथ शेयर करेंगे। ओके, जस्ट स्टार्ट करते हैं। पहले कोई भी यहाँ पैराग्राफ हम ले सकते हैं। यहाँ पे स्पीडिंग ऑफ द स्ट्रेटजी प्रोसेस, ये हम स्टार्ट करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं।
जैसा कि आपने देखा है, जो ग्रॉस स्पीड अभी 42 वर्ड्स पर मिनट है, एक्यूरेसी जो है 93%, और जो नेट स्पीड है वो 39 वर्ड्स पर मिनट है। जबकि आपको 35 वर्ड्स पर मिनट मांगी जाती है क्वालिफाई करने के लिए। रिटन एग्ज़ाम लिखने के लिए आपको 35 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए, और 90% एक्यूरेसी आपको होनी चाहिए। तो ये आज आपके लिए डेमो था, 5 मिनट का डेमो था। अगली वीडियोस में हम लाएंगे कि आपको कैसे इम्प्रूवमेंट करनी। जैसे मैंने 9 वर्ड्स पर मिनट लाई, अभी 1.5 महीना हो गया, अभी ज़ीरो से मैंने स्टार्ट किया और अभी 40 वर्ड्स पर मिनट के आसपास स्पीड मेरी है। तो मैंने अपनी फिंगर्स कैसे सेट किए कीबोर्ड पे, मैं इम्प्रूवमेंट कैसे मैंने किए है, और जो पैराग्राफ्स, डिफरेंट पैराग्राफ्स मैंने कैसे ऐड किए हैं, उन पे कैसे मैंने प्रैक्टिस किए हैं, वो हम अगले वीडियोज़ में लाएंगे। थैंक यू वेरी मच। खुदा हाफिज़।